फिर से आ चुका है गाइस छोटा भाई अपनी छत पे। कैसे हो छोटा भाई? अच्छा हूँ। और भाई कबूतर दिखा दो। दिखा दूंगा, पहले वीडियो को लाइक करो 1000। अरे भाई 1000 लाइक मांग रहे हैं वीडियो को, तो भाई लाइक कर दो, जाएगा भाई, दिखा दो भाई। तो भाई देखो जा रहा है छोटा भाई अंदर, देखते हैं भाई कैसा कबूतर लेकर आया। और भाई वो आज ही आया है अपने घर भाई हमारे, और भाई कल परसों को चला जाएगा। मैंने सोचा भाई इसकी एक वीडियो बना लेता हूँ। देख लो भाई ये वाला लेकर आया, सफेद है ना भाई पूरा है वो। हाँ। चलो भाई वीडियो को लाइक कर लो और भाई सब्सक्राइब कर लो।